हरे कृष्णा, गुड मॉर्निंग दोस्तों। जब मैं कल पार्क गई थी तो मैं लेके आई थी अमरूद के पत्ते और ये 6-7 पत्ते हैं और मैं इसको पानी में डाल दूँगी, गर्म पानी में। और आप चाहें तो अगर ज़्यादा खांसी और बलगम बहुत ज़्यादा निकल रही है ना, तब इसमें आप काली मिर्च भी डाल सकते हो। लेकिन अगर जैसे मेरी अब ज़्यादा नहीं है पर है अभी भी, तो इसमें मैंने गर्म पानी में यहाँ पर सिर्फ अमरूद के पत्ते डाले और हस्बैंड के लिए और मेरे लिए, दोनों के लिए बना रही हूँ। आप अकेले के लिए बना रहे हो तो 3-4 पत्ते डाल दो, अगर 2 लोगों के लिए बना रहे हो तो 6-7 पत्ते डाल दो। तो ये 2 लोगों के लिए बन रहा है और काढ़ा होगा बेसिकली ये। इसको हमें आधा करके उबालना है, जैसा हमेशा मैं बताती हूँ। तो इसे मैं थोड़ा ढक के पकाऊंगी, इससे इसका जो एसेंस है वो उड़ेगा नहीं। और ये क्या करता है, आपकी जो खांसी है ना उसको रिकवर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो इसको कम से कम भी नहीं तो 10-15 मिनट उबाल लेते हैं, उसके बाद पियेंगे। कृष्णा, गुड मॉर्निंग। और आज ना मैं सुबह सुबह नहा ही नहीं, क्योंकि आज बहुत ठंडी हो रही है और जिस दिन मैं सर्दी में बहुत ज़्यादा नहा लेती हूँ ना, तो मेरे को सर्वाइकल की प्रॉब्लम शुरू होती है बहुत जल्दी नहाने से। तो मैंने फिर आज अवॉइड किया नहाना, क्योंकि मुझे सिर भी वॉश करना है और नहाना भी था, कपड़े भी वॉश करने थे। तो फिर मैं नहा ही नहीं सुबह सुबह। तो अब बस अभी 8 बजे तक नहाऊंगी, क्योंकि बहुत जल्दी नहीं नहाती मैं। जब मेरे को लगता है कि आज थोड़ा ठंडा वेदर है, क्योंकि जब मैं लास्ट टाइम नहाई थी ना मैं बहुत बीमार पड़ गई। फिर मुझे डॉक्टर ने एडवाइस किया था कि आप बिल्कुल भी सुबह सुबह उठ के मत नहाना। तो बस, और अभी मैं बना रही हूँ हस्बैंड के लिए खाना, और बस कद्दू बन रहा है आज और सब्ज़ी बन रही है। और रात को मैं बिल्कुल नहीं सोई, वैदिक एक्चुअली उठ गया था। रात को सोया ही वैदिक 12 बजे के बाद में था। और मैं तो इसलिए भी सोई थी कि 1 बजे तक ना, पहले वैदिक को सुला रही थी, फिर उसके बाद वैदिक 12 बजे सोया ना, तो फिर आपको जब सुला के सोते हो तो एकदम से नींद नहीं आती, और फिर जल्दी उठ गई सुबह। तो आज आइस भी थोड़ी सी स्वेलिंग हो रही है फिर से। ये देखिए, ये जो कावा है या फिर आप इसको काढ़ा कह सकते हैं, ये तैयार है अमरूद के पत्ते का। और इस तरीके से इसको छान देंगे। वैसे तो ये साफ़ ही है, छानने की ज़रूरत नहीं है। और सुबह सुबह आप इसको पी लीजिए, इससे आपका कफ़ निकलेगा और आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। कफ़ खांसी ये जो चीज़ें हैं ना, वो इस काढ़े से ठीक होंगी। तो बस ये खांसी के लिए बहुत अच्छा है। जिसको सूखी खांसी चलती है, कफ़ नहीं निकल रहा, या फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही है जिससे खांसी रुक नहीं रही है, तो उस खांसी के लिए बेस्ट है। वैदिक ने ना आज लिखी है 1 to 100 काउंटिंग बिना देखे हुए। तो ये देखो, तो 2-3 दिन से इसको सिखा रही हूँ। और इसको जैसे ये देखो, वैदिक हमारा छोटा सा, तो इसने आज 1 to 100 काउंटिंग लिख दी। मैं आपको दिखाती हूँ। देखो, मैंने इसको सिखाया, ये बिना देखे इसने लिखी है, बिना पूछे अपने आप लिखी है। अब इसको आ गया है, मैंने इसको ट्रिक बताई। एक्चुअली 1 to 100 तक तो इसको आती थी, मतलब 10 तक तो आती थी, ये सब तो आते थे, मतलब बेसिक जो होती है। फिर ना कंफ्यूज कहाँ होता था, जैसे 29 से फिर 30 आता है या 40 आता है। तो फिर मैंने इसको बोला कि ये 2 है ना, 2 के बाद में क्या आता है, 3 आता है ना, तो 30 आएगा। फिर ऐसे ही 3-9 के बाद में क्या आता है, 3-4 आता है ना, तो 40 आएगा। ऐसे इसको समझ में आ गई। अब इसने खुद से लिख ली सारी काउंटिंग। 50 बताओ, 50। अच्छा, सबको बताओ कि 5-9 क्या होता है, कि 5-9 क्या होता है? क्या होता है आप बताओ। 59 क्या होता है? 5 हाँ, 9। वेरी गुड। और 69 क्या होता है? 69 9 69 6 हाँ, 9। वेरी गुड। मैं कुछ सो के बताऊं? और 75 क्या होता है? 75 7 5। ओ वेरी गुड। बस और नहीं बताना। कुछ आ गया, कुछ आ गया। बस अब PhD की डिग्री दे दो इसको, ये लो सर, आप पास हो गए, जाओ अब आप जी लो अपनी ज़िंदगी, और नहीं पढ़ना है अब आपको। मैं बेड खोलूँगी, बेड में से सामान निकाल कर और थोड़ा सा अरेंज करूँगी। पैकिंग भी करनी है मुझे। हम लोग जयपुर जाने का प्लान कर रहे थे। मैं आपको इतने दिन से सस्पेंस बनाए रखी हूँ, हम जाएंगे। ऐसे कहीं नहीं जाने वाले, जयपुर ही जाते ज़्यादातर, और कहीं नहीं। या ऋषिकेश चले गए, हरिद्वार ऐसे चले गए।
तो हम लोग जयपुर जाने का सोच रहे थे। और रीज़न क्या है कि एक्चुअली वैदिक की छुट्टियां हैं, तो मैंने सोचा, मैंने हस्बैंड को बोला कि अभी चल के आ जाते हैं, बाद में ये छुट्टियां नहीं होगी तो जा नहीं पाऊँगी। हस्बैंड तो चले जाते हैं, मैं नहीं जाती हूँ, क्योंकि वैदिक की फिर ऑफ़ नहीं दिलवाती हूँ मैं इसको ज़्यादा, ऑलरेडी इतनी छुट्टियाँ होती रहती है इसकी। तो फिर अभी हम लोग छुट्टियों में प्लानिंग कर रहे थे जाने की, 1-2 दिन जाके आ जाएंगे। 2 दिन से तो ज़्यादा मैं जाने वाली भी नहीं हूँ, क्योंकि फिर से इसके 3rd से फिर से इसके स्कूल जो है वो खुल जाएंगे। और अभी मैं क्या थोड़ा पैकिंग वगैरह कर रही हूँ, जो सामान वहाँ रखने का है, क्योंकि मेरे पास ना सामान बहुत सारा उठ जाता है, कपड़े वगैरह ये सब, तो मैं कुछ शिफ्ट कर देती हूँ जयपुर में। तो जब मुझे रिक्वायरमेंट होती है तब मैं लेके आ जाती हूँ। यहाँ पर इतनी जगह नहीं है कि मैं सब कुछ यहीं पे एक रूम में रखूँ, तो इसलिए मैं सब कुछ पैक वगैरह कर रही हूँ। तो वहाँ पर छोड़ने का वहाँ पर छोड़ दूँगी, जब रिक्वायरमेंट होगी तो मैं ले आऊँगी। डाल के उस आटे को ऐसे गूँध के फिर यूँ काट लेते हैं पीसेज में, जैसे हम लोग पपड़ियाँ बनाते हैं उस टाइप से, शक्करपारे बनाते हैं वैसे काट के फिर इसको उबालते हैं। तो ये 15-20 मिनट तक इसको उबालते हैं। यहाँ पर अरहर की दाल जो होती है उसको मैंने बॉईल किया है सिर्फ हल्दी और नमक डाल के। अब मैं इसको छौंक रही हूँ। तो यहाँ पर छौंकन में मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है, घी का भी लगाते हैं, बट अभी एक्चुअली कोल्ड है ना, तो कोल्ड में अगर आपको कोल्ड कफ ये सब है ना, तो सरसों का तेल खाया हुआ बहुत अच्छा रहता है, इससे आपको कोल्ड वगैरह जल्दी से ठीक होता है। दूसरा मैं यहाँ पर हींग ले रही हूँ। इसमें तड़के में डालेंगे टमाटर, कड़ी पत्ता डलेगा ज़रूर से, नींबू डलेगा ऊपर से, और प्याज वगैरह डालते हैं तो आप फ्राई करके डाल सकते हैं, लहसुन प्याज। मैं वो डालती नहीं हूँ, तो मेरा ये ऑप्शन नहीं है मेरे पास। दाल बन गई है। दाल में कड़ी पत्ता ज़रूर से डालते हैं, और राई का छौंक और हींग का तड़का ज़रूर लगाते हैं। इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दिया है, इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, इतना सा गुड़ डालना है मिठास के लिए। और ये उबल गए हैं, अब इनको डालेंगे सीधा। आपको कम से कम भी नहीं तो 20 मिनट उबालने हैं। और ये अब इसमें डाल देंगे। ये बहुत ही अच्छा हेल्दी ब्रेकफास्ट ऑप्शन है, या स्नैक्स खाने हो, बहुत अच्छा आपका ब्रेकफास्ट ऑप्शन है। अगर आपको ना स्नैक्स के उसमें खाना हो तो आप खा सकते हैं, बहुत यम्मी लगती है। और इसमें अब ऊपर से हम लोग हरा धनिया और नींबू निचोड़ देंगे और कान्हा जी को भोग लगा देंगे, उसके बाद खाएंगे। अगर हम दाल ढोकली जो है वो बनके तैयार है, आप लोग देख सकते हो कितनी टेस्टी बनी है। और मैं अब खा के बताने वाली हूँ रियलिटी में कैसा टेस्ट आ गया है इसका। आजा। अब हम लोग जा रहे हैं वैदिक को स्केटिंग के लिए लेके। हम लोग आ गए हैं यहाँ पर कॉम्प्लेक्स में, और बस अभी मैं जा रही हूँ। मेरे को ना जयपुर जाने की इतनी जल्दी हो रही है, मेरे को बस वहाँ पे जाके ना इस बार मैं मार्केट विज़िट करूँगी। बहुत टाइम हो गया मैं मार्केट में नहीं गई वहाँ के। हाँ जी बेटा। देखो कैसे कबूतर। कैसे कबूतर। तो है ना, मैं मार्केट जाऊँगी और आप लोगों को भी वहाँ का मार्केट जो है वो एक्सप्लोर करवाऊँगी। बहुत अमेजिंग मार्केट होती है जयपुर की। हाँ जी, प्योर कॉटन स्टफ़, सब कुछ प्योर कॉटन का। और मुझे स्पेशली जयपुर की चीज़ें हमेशा से पसंद है, मैं हुई वहीं की। हाँ जी, मेरी बात सुनो। इसकी भी बात सुनो। से स्केटिंग भी होती है। सर से स्केटिंग होती है। सर से स्केटिंग होती है। हाँ जी, तो बस मैं वहाँ पर जाने की जल्दी है। मुझे जुत्तियाँ लानी है मुझे स्पेशली, क्योंकि फिर मेरा बार बार जाना होता नहीं है, और इस बार जाऊँगी ना तो सब कुछ लेके आऊँगी। आज बन रहा है रागी की रोटी और आलू बैंगन की सब्ज़ी। बैंगन को मैं ना सरसों के तेल में इस तरीके से फ्राई करती हूँ। पहले ये फ्राई हो जाएंगे ना अच्छे से, पूरे एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे, फिर इसमें आलू डालूँगी। थोड़े सॉफ्ट कर लूँगी, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करूँगी, नहीं तो फिर आलू कच्चे रह जाएंगे। तो अभी थोड़ा सा इसको अच्छे से रोस्ट करना है, और मसाला नहीं डालना है जब तक ये थोड़े फ्राई नहीं हो जाते तब तक। फिर इसमें नमक डालेंगे और हल्दी डालेंगे पहले, और बाद में मसाले ऐड करेंगे। पर मैंने आलू डाल दिया है एक काट के, मसाले डाल दिए हैं और एक टमाटर डाल दिया है। अब मैं इसको ढक दूँगी, और ढकने के बाद में धीमी आंच पे इसको पकने देंगे। आलू जो है भाप से पक जाएंगे, और बहुत टेस्टी बनने वाले हैं सच में। वैसे भी लोहे की कढ़ाई में जब हम खाना बनाते हैं ना, बहुत टेस्टी फ्लेवर आता है इसका। पार्क से लेके आई हूँ अमरूद के पत्ते, और इनका मैं सुबह सुबह काढ़ा बनाऊँगी। मैंने आपको बताया था ना, अमरूद के पत्ते का काढ़ा बहुत बेनिफिशियल होता है खांसी के लिए। तो सुबह भी मैंने बनाया था,
और हस्बैंड ने भी पिया था, मैंने भी पिया था। तो या तो रात को बना लूँगी या फिर मैं मॉर्निंग में बनाऊँगी। तो ये हरे हरे पत्ते हैं, आप देखो कितने सॉफ्ट हैं। और अमरूद का पेड़ आप देख लो आपके आसपास है तो ये खांसी में बहुत अच्छा रहता है। जब आप इसको पियोगे ना, उसके बाद आप देखोगे पूरे दिन भर में आपकी कितनी सारी बलगम जो है वो निकल रही है। और मैंने आज ना रूम साफ़ किया था, बहुत दिन से मैसी सा हो रहा था, तो रूम साफ़ किया। अब मैं ना ये मेरी मशीन है, इसको भी रख दूँगी, अच्छी नहीं लगती यहाँ पर रखी हुई सारे दिन। और ये देखो इतना सारा सामान मैंने निकाला है घर लेके जाने के लिए, मतलब जयपुर लेके जाने के लिए। ये एक्चुअली ना जैसे क्या होता है कि मैं वहाँ पर रख देती हूँ, फिर मुझे यूज़ आता है तब मैं ले आती हूँ इसमें से कुछ भी। तो मेरे पास यहाँ पर जगह नहीं है इतनी सारी, और ये इतने सारे कपड़े अभी मुझे समेटने हैं। और ये मैं ना आप जल्दी से वीडियो शूट करने हैं, जो मेरे पास में प्रोडक्ट्स आए थे उनके, क्योंकि डेडलाइन होती है, उस टाइम पे आपको काम करना पड़ता है। आप लोग सोचते होंगे ना डेली व्लॉगिंग अपलोड कर देती है, इसके पास कितना टाइम होगा, बट एक्चुअल में नहीं होता है। मैं ना डेली व्लॉग्स बनाती हूँ, फिर उनको एडिट करती हूँ, फिर उसके बाद में आप लोगों को टाइम पे पोस्ट करती हूँ डेली के डेली। तो बहुत ज़्यादा लेंथी होता है ये मेरे लिए प्रोसेस, और बहुत टफ़ भी होता है कभी कभी तो, क्योंकि कभी मैं बहुत ठीक हूँ कभी नहीं भी हूँ, लेकिन मुझे ब्लॉग तो अपलोड करना ही है, चाहे मैं बीमार हूँ या नहीं हूँ। तो ये टफ़ जॉब है एक तरीके का डेली व्लॉगिंग, लेकिन आप लोगों का सपोर्ट मिलता है, प्यार मिलता है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मुझे वैसे ना अब इस चीज़ की आदत हो गई है कि एक हिस्सा नहीं होता है, कोई चीज़ आपके साथ पार्ट बन जाती है आपकी लाइफ का। तो व्लॉगिंग भी एक तरीके से मेरी लाइफ का एक पार्ट बन चुकी है, और मुझे बहुत पसंद आता है आजकल व्लॉगिंग करना। और मुझे बस आप लोगों के साथ कनेक्ट रहना बहुत पसंद है स्पेशली। तो मैं जब सुबह, वैसे तो मैंने इसकी रेसिपी आप लोगों के लिए मॉर्निंग में भी अपलोड की है, तो आप लोग चेकआउट कर लेना ये वाला ब्लॉग, और रेसिपी वहाँ से ले लेना। खांसी है, कोल्ड है, कफ़ है, तो आप लोग ये चीज़ यूज़ कर सकते हो, बहुत सारा आपको रिजल्ट मिलने वाला है इस चीज़ का। मैं ले रही हूँ अमल की रसायन, मैंने लिया है 1 चम्मच, उसके ऊपर गुनगुना दूध पी रही हूँ। और दूध हमेशा खड़े होके पियो, अच्छा है। पानी हमेशा बैठ के पियो। बोलो मम्मा। क्या बोलूँ? दोस्तों वैसे मम्मा कब शामक पिला रही है, बोलो। दोस्तों मैं देखो मम्मा कब शामक पिला रही है। ऐसे नहीं, ऐसे बोलो, और आगे ऐसे बोलो कि इससे क्या होता है चिकू, कब शामक से आवाज फिर बनती है। और क्या नहीं आती इससे? ताकत। खांसी नहीं आती है बंदर? खांसी नहीं आती है। बता दो दोस्तों को कितने पावर आई है आपने। पावर आई है। पावरफुल बेटी में। देखो मेरा पैर उठाओ मम्मा। ओ उठ गया। देखो उठ गया। मम्मा मेरा हैंड उठा के दिखाओ। क्या हैंड? ओ मोटू मेरी छोटू सी बेटो। सबको बता दो, अब आप नींद करोगे, मम्मा पास बता दो। मैं मम्मा के पास नींद नहीं करूँगा। गुड नाइट तो कहते चुपको। गुड नाइट और राधे राधे। राधे राधे। देखो कुचू मेरी एक बार मैं दोस्तों को अपनी रात दिखा दो। ऐसा तो रुको एक बार एक सेकंड इधर से आओ। ऐसे करो दोस्त, मुंह बंद करो। ऐसे करो दोस्तों, वैदिक की दांत दिखो। वैदिक के दांत तो सबसे गंदे दांत हैं, नकली हैं वो भी, वैदिक के खुद के तो है नहीं, उधार के दांत। आप सभी को भी गुड नाइट, राधे राधे, हरे कृष्णा।